हाय दोस्तों, मैं हूं आपका राम। 31 दिसंबर 2020 फ्लिपकार्ट के फेक और नॉट फेक एपिसोड 19 में सभी को स्वागत है। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद आज जीतने वाले तीन विनर्स को बोट ब्लूटूथ हेडसेट दिया जाएगा। बाकी सभी को सुपर काइंस। देखेंगे आज का जो पहला प्रश्न। देखने से पहले पहले बार देखने वाले सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। फर्स्ट क्वेश्चन आंसर, फर्स्ट वन पे फेक एंड सेकंड क्वेश्चन आंसर, सेकंड वन नॉट फेक। देखने वाले सभी लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए। पहली बार देखने वाला सब्सक्राइब कीजिए। तीसरा प्रश्न का सही उत्तर है नॉट फेक। थर्ड क्वेश्चन आंसर, सेकंड वन नॉट फेक। जीतने वाले सभी कमेंट सेक्शन में कभी जरूर बताइए कि आप क्या जीते हैं। टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, ज्वाइन कर लीजिए। ढेर सारे चीज़ों का लिंक उसमें अपलोड करता रहूंगा, आप देख के खेल सकते हैं, ढेर सारे नाम जीत सकते हैं। थैंक यू फॉर वॉचिंग, ऑल द बेस्ट, टेक केयर।